हेलो दोस्तों, आज हमारे पास है वन प्लस का वन प्लस नोट C4 स्मार्टफोन। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं इस स्मार्टफोन के अंदर इसकी साउंड क्वालिटी और डिस्प्ले क्वालिटी को टेस्ट, और आपको बताने वाले हैं कि 26,000 की प्राइस रेंज के इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कैसी क्या साउंड क्वालिटी देखने को मिल जाती है और कैसी क्या डिस्प्ले क्वालिटी देखने को मिल जाती है। लेकिन इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और हमारे न्यू कूल ऑफिशियल टेक चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास है वन प्लस का वन प्लस नोट CE4 स्मार्टफोन। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं इस स्मार्टफोन के अंदर इसकी साउंड क्वालिटी और डिस्प्ले क्वालिटी को टेस्ट। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इस स्मार्टफोन के अंदर आपको जो है डुअल स्टेरियो स्पीकर देखने को मिलते हैं। एक स्पीकर आपको नीचे की साइड देखने को मिलता है, एक स्पीकर आपको ऊपर की साइड देखने को मिलता है। और आज हम जो है इन्हीं दोनों स्पीकर का जो है साउंड क्वालिटी टेस्ट करके बताने वाले और आपको बताने वाले हैं कि इस स्मार्टफोन में आपको साउंड क्वालिटी कैसी क्या देखने को मिलती है, और साथ ही साथ इसकी जो डिस्प्ले क्वालिटी है एमोलेड डिस्प्ले है उसको भी टेस्ट करेंगे कि इस स्मार्टफोन के अंदर आपकी जो डिस्प्ले के कलर्स हैं वो कैसे क्या परफॉर्मेंस करते हैं, वो कैसे क्या आपको दिखाई देते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो हमारा जो स्मार्टफोन है, हमारे स्मार्टफोन के अंदर हमारा जो यूट्यूब सेक्शन है, यूट्यूब वाला ऐप से हम यूट्यूब में आ जाते हैं। और दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो कुछ म्यूजिक टेस्ट करके देखते हैं, म्यूजिक ट्राई करके देखते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारी जो डिस्प्ले क्वालिटी, हम डिस्प्ले क्वालिटी को टेस्ट करेंगे कि हमारी जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो कैसी क्या आने वाली है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा ही एक चैनल है PK टून TV, तो इस पर हम सॉन्ग्स अपलोड करते हैं नो कॉपीराइट। तो यहाँ पर जो हम प्ले कर देते हैं। तो अब दोस्तों आप यहाँ पर सुन सकते हैं इसकी साउंड क्वालिटी। मैंने यहाँ पर माइक पास में रख दिया, माइक्रोफोन पास में रख दिया है, और इसकी जो साउंड की क्लियरिटी है इसमें कोई जो है नॉइस वगैरह तो नहीं आ रही है। स्पीकर कैसे क्या वर्क कर रहे हैं वो सारी चीज़ें आप इसमें देख सकते हैं। गाना चेंज करते हैं, कौन सा लगाऊं? बीट लगा दो कोई सा, उसके बाद बीट निकाल। कितने साल तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में हमने साउंड क्वालिटी, स्पीकर क्वालिटी टेस्ट करके देखा, तो ये स्मार्टफोन जो है हमें काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी, स्पीकर क्वालिटी जो है प्रोवाइड करता है। बाकी दोस्तों आप भी अपना रिव्यू जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें कि इसकी साउंड क्वालिटी आपको कैसी क्या देखने को मिली है, कैसी क्या लगी है। अब दोस्तों हम इसमें जो है डिस्प्ले क्वालिटी को टेस्ट कर लेते हैं कि इस स्मार्टफोन में जो आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, फुल HD एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, उसकी आपको डिस्प्ले क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी कैसी क्या देखने को मिलती है।
मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या करते हैं, यूट्यूब वाले सेक्शन पर आकर हम यहाँ पर क्या करते हैं, हमारा जो यूट्यूब है, यूट्यूब में सर्च कर लेते हैं नेचर वीडियोस, जो कि फ्री कॉपीराइट वीडियोस रहती हैं। उसका क्या करेंगे, हम साउंड ऑफ कर देंगे और आपको वीडियोस जो है प्ले करके दिखाएंगे कि वीडियोस की जो क्वालिटी है वो आपको कैसी क्या देखने को मिलती है और आप कितनी क्वालिटी में वीडियोस प्ले कर सकते हैं, और कलर्स जो हैं तो कलर्स आपको कैसे क्या देखने को मिलते हैं। मैं अपना रिव्यू लास्ट में दूंगा यहाँ पर वीडियोस सारी प्ले करके, और बाकी आप भी आपका रिव्यू जो है वीडियो क्वालिटी और साउंड क्वालिटी टेस्ट करके जो है यहाँ पर आपका रिव्यू भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। तो यहाँ पर देखिए हम फुल क्वालिटी में यहाँ पर वीडियोस को प्ले कर देते हैं और फुल स्क्रीन पर यहाँ पर जो है प्ले कर देते हैं। चलिए यहाँ पर वीडियो चल रही है, अब आप भी वीडियोस देखिए और हम भी वीडियोस देखते हैं और रिव्यू लास्ट में देते हैं। दोस्तों बाकी में मैं आपको बताऊं तो इस स्मार्टफोन में आपको जो है 2K वीडियो सपोर्टिंग मिल जाती है, वीडियो क्वालिटी सपोर्टिंग मिल जाती है। और इसकी क्वालिटी की बात करूं तो इसकी जो एमोलेड डिस्प्ले होने के कारण इसके जो कलर्स हैं वीडियो में काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं। मतलब इसकी जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। बाकी दोस्तों आप भी अपना रिव्यू कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें कि इस स्मार्टफोन को आप डिस्प्ले क्वालिटी के मामले में और जो आपकी साउंड क्वालिटी है उस मामले में इस स्मार्टफोन को परचेस करना चाहेंगे या नहीं, और आपको डिस्प्ले क्वालिटी और साउंड क्वालिटी इस स्मार्टफोन की कैसी क्या लगी है। तो आपको कैसी लगी इस स्मार्टफोन की साउंड क्वालिटी और डिस्प्ले क्वालिटी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और दोस्तों मेरे हिसाब से मैं बताऊं तो इसकी जो साउंड क्वालिटी है और डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है। दोस्तों मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।